अभी जो मौसमी बीमारी चल रही है ये मोस्टली वायरल जनित है। इसमें लापरवाही नहीं करें। मेन चीज़ है एक बार आप चिकित्सक को दिखाएं और उसकी सलाह मानें। अभी जो वायरल है वो दवाई वगैरह देने के बाद भी 7 से 15 दिन तक खांसी नहीं जा रही है लोगों की। ये एक तरह से वायरस जनित रोग है जिसमें एंटीबायोटिक काम नहीं करती है। हमें गर्म पानी पीना चाहिए, रेस्ट करना चाहिए, तली हुई चीज़ें वगैरह इन सब का अवॉइड करना चाहिए। हाँ, टेस्ट कराएं। अभी इंडिया में H1 इन्फ्लुएंजा वायरस वापस आने लगा है, परंतु इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। यह कोविड जैसा नहीं है, परंतु मेन जो चीज़ है इसमें आप गर्म पानी पीवें और जो डॉक्टर द्वारा जो प्रिस्क्राइब दवाई है वो बराबर लेवें और रेस्ट करें। और जो अपने पारंपरिक तरीके हैं, हल्दी के साथ दूध पीना, तुलसी पत्र लेना, ये भी आप लें। ये अगर विकराल रूप धारण कर लेता है तो फिर वायरल निमोनिया हो जाता है, जिसमें फिर ऑक्सीजन कंसंट्रेशन की कमी हो जाती है। अतः इसको हल्के में भी नहीं लेवें और डरें भी नहीं। और एक जने से पूरे परिवार में ये खांसी चालू हो जाती है तो ये 4 से 5 दिन तो मिनिमम लेता ही है कि वायरस को ठीक होने में। अतः जहाँ तक हो मास्क का प्रयोग करें। जिसको अपने फैमिली में खांसी हो वो मास्क का प्रयोग करें और जिससे कि दूसरे फैमिली के मेंबर्स में संक्रमण नहीं हो।